हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट फार्मेसी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो जल्दी से जाकर इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आज के वीडियो में हम साउंड्स ऑफ हार्ट के बारे में बात करेंगे। ऐसे साउंड्स जो हार्ट प्रोड्यूस करता है कार्डियक साइकिल के दौरान उसे हम बोलते हैं हार्ट साउंड्स। हमारा हार्ट नॉर्मल पर्सन में पर हार्ट बीट 2 साउंड्स प्रोड्यूस करता है। हार्ट साउंड समझने से पहले आपको ये पता होना ज़रूरी है कि सिस्टोल क्या होता है और डायस्टोल क्या होता है। सिस्टोल जिसका मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन एंड डायस्टोल जिसका मतलब होता है रिलैक्सेशन। आपको मैंने बताया था जो ह्यूमन हार्ट है 2 साउंड्स प्रोड्यूस करता है। जो फर्स्ट साउंड है उसे हम S1 साउंड बोलते हैं एंड जो सेकंड साउंड है उसे हम S2 साउंड बोलते हैं। S1 साउंड यानी कि फर्स्ट साउंड ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व्स जब क्लोज होते हैं तब ये साउंड प्रोड्यूस होती है। एंड जो सेकंड साउंड है वो प्रोड्यूस होती है तब जब क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी सेमिल्यूनर वॉल्व क्लोज होते हैं तब ये साउंड प्रोड्यूस होती है। फर्स्ट साउंड जिसे हम लब साउंड बोलते हैं एंड जो सेकंड साउंड है उसे हम दब साउंड बोलते हैं। इन साउंड्स को हम डिटेक्ट करते हैं विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। S1 साउंड जो कि लो पिच्ड होती है एंड लेस लाउडर होती है एंड इसकी ड्यूरेशन लॉन्ग होती है। इस साउंड की ड्यूरेशन 0.15 सेकंड की होती है। अब हम बात करते हैं S2 साउंड की। जो S2 साउंड है वो हाई पिच्ड होता है, लाउडर होता है एंड इसकी ड्यूरेशन शॉर्ट होती है। इसकी ड्यूरेशन ओनली 0.1 सेकंड की होती है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।